कोलंबो में ये मैच होने वाला था। आपको अभी व्यू दिखाता हूँ, ये चेक करें, रेन की वजह से ये दिखाए जा रहे हैं कि वो जो ब्लू शीट है वो ग्रास के ऊपर बिछाने की कोशिश की जा रही है पूरी, क्योंकि जो है बारिश से पिच को बचाया जाएगा अगर मैच होना भी हुआ तो, ताकि पिच ख़राब ना हो और मैच अगर बारिश रुक जाए तो मैच शुरू किया जा सके। ये आपको दिखाता चलूँ, ये लेटेस्ट पिक्चर अभी आई है ग्राउंड से हमारे मसूल हुई है, जो मैंने आप तक पहुंचा दी है। बादल बहुत ज़्यादा काले आए हुए हैं और बारिश भी हल्की हल्की हो रही है, जिसकी वजह से मैच को रोका गया है। लेकिन जैसे ही थोड़ा सा मौसम खुशगवार होगा तो मैच को स्टार्ट किया जाएगा और बहुत ही कमाल की बैटिंग बॉलिंग। और स्टेडियम में भी देखें अभी बहुत ही कम लोग आए हैं, मौजूद हैं, बहुत ही कम, क्योंकि मौसम ऐसा था लोग कम आए हैं। जैसे ही मौसम थोड़ा सा अच्छा होता है तो मैच स्टार्ट कर दिया जाएगा। हम थोड़ी सी अभी नीदरलैंड की और ऑस्ट्रेलिया की स्क्वाड की थोड़ी सी बात करते हैं। ऑस्ट्रेलियन स्क्वाड की उसमें है मिचेल मार्श है, ये कैप्टन है इनके, ट्रेविस हेड है, जोश इंग्लिस है, विकेट कीपर है इनके, और कैमरॉन ग्रीन है, टिम डेविड है, मार्कस स्टोनिस हैं, ग्लेन मैक्सवेल हैं, नेथस एलिस हैं, एडम जैम्पा है, जो हैजलवुड है, और बटलर, बार्टलेट, मैथ्यू कोपर, मैथ रेंशॉ, बेन ड्वार्शु, ये हमारे पास ऑस्ट्रेलियन स्क्वाड इस वक्त मौजूद है, जो खेलने के लिए बेताब खड़े हैं कि मैच स्टार्ट किया जाए और ये अपनी बल्लेबाजी के शाहकार इस वक्त उतर के मैदान में दिखा सकें। लेकिन बारिश की वजह से ये मैच डिले किया गया है। आपको नीदरलैंड के स्कोर की बात करते जाएं, उसमें एडवर्ड्स हमारे पास मौजूद हैं, मिचेल, लेविट मौजूद है, मैक्स ओवर्ड मौजूद हैं, बेस्ट डी लीडी, जैनलॉइन और कोलिन हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं, और जो इनके विकेट कीपर भी हैं और कैप्टन भी हैं नीदरलैंड स्क्वाड के, स्कॉट एडवर्ड्स हैं, और कमाल की बल्लेबाजी और ये विकेट कीपिंग करते हैं ये नीदरलैंड के जो इस वक्त मौजूद हैं। ग्राउंड के अंदर प्रैक्टिस कर रहे थे पहले, थोड़ी देर पहले आपको मैंने शेयर की थी पिक्चर, जो प्रैक्टिस कर रहे थे मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये देखें, टीम भी मौजूद थी और कैप्टन्स भी मौजूद थे ग्राउंड के अंदर, और कुछ प्लेयर्स ये देखें आपको दिखाता चलूँ खेल रहे थे, अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे, ग्राउंड के अंदर मौजूद थे, क्योंकि पहले मौसम थोड़ा सा ठीक था। लेकिन अब जो है वो हल्की हल्की बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से मैच को रोक दिया गया है। मैच अभी फ़िलहाल के लिए डिले है, क्योंकि बारिश के जैसे ही बारिश रुकेगी तो मैच को स्टार्ट किया जाएगा।